नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मीज में। मैं रौनक चौधरी। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मायोफेन टैबलेट के बारे में। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो अब हम बात करते हैं इस टैबलेट के बारे में। तो मायोफेन जो कि आपको मार्केट में लायोफेन, बैकलॉफ नाम से मिल जाती है, ज़्यादातर इसी नाम से मिलती है। जो लायोफेन है वो सन फार्मा का है, बैकलॉफ है वो इंटास कंपनी का है। पर अभी हमारे पास में मायोफेन 10 mg जो कि साइकोट्रॉपिक्स इंडिया लिमिटेड का प्रोडक्ट है, जो कि 10 टैबलेट है जिसकी MRP है 113 रुपये। तो अब हम इसके अंदर जो ड्रग है वो है बैक्लोफेन। तो बैक्लोफेन एक मसल रिलैक्सेंट है जो कि जो मसल का जो दर्द होता है, जो टेंशन होती है, उसको कम करता है। जो क्रैम्प्स हो जाते हैं ये उनको ठीक करने के लिए दिया जाता है। पर इसका बहुत ही जो अच्छा रिजल्ट है वो हमें देखने को मिलता है हिकअप्स में, मतलब हिचकी में। मसल रिलैक्सेंट तो हमारे पास में बहुत सारे ऐसे क्लोरोक्साजोन है, थायोकोल्चिसाइड है, पर इसका जो रिज़ल्ट है वो बहुत ही अच्छा है। तो अब हम देखते हैं कि ये हिचकी क्यों आती है। तो जो हमारा डायफ्राम होता है वो बार बार सिकुड़ता है, जिसके कारण हमको हिचकी आती है। तो जब लगातार अगर हिचकी आएगी किसी व्यक्ति को तो उसको हो सकता है सांस लेने में भी तकलीफ़ हो। तो ऐसी कोई सी दवाई हमें लेना चाहिए जिसके कारण हमारी हिचकी बंद हो जाए। अब हम देख लेते हैं कि हिचकी क्यों चलती है, मतलब क्या कारण हो सकते हैं बचाव के, तो हमें ना आए या कम आए। तो जो लोग तेज़ मिर्च मसाला वाला खाना खाते हैं, जो लोग खाना जल्दी जल्दी खाते हैं, जो लोग ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से हंसते हैं, तो जिसके कारण ये समस्या हो सकती है। अब हम जान लेते हैं कि किन किन लोगों को ये टैबलेट लेना चाहिए। तो आप जब भी ये टैबलेट लें प्लीज़ डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से लें या डॉक्टर को दिखा के लें। तो प्रेग्नेंट वुमेन को यह दवाई नहीं लेनी चाहिए, BP डायबिटीज़ के पेशेंट है उन लोगों को यह दवाई नहीं लेनी चाहिए। अब हम देख लेते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या क्या हो सकते हैं। तो इसके साइड इफ़ेक्ट में सांस लेने में तकलीफ़, हेडेक, डिजीनेस, यूरिन पास करने में तकलीफ़, ये सारी समस्या हो सकती है। तो यह था हमारा वीडियो मायोफेन 10 टैबलेट के ऊपर, जिसके अंदर है बैक्लोफेन। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।